वेंटिलेटर मशीन एक महत्वपूर्ण चिकित्सा उपकरण है जो उन मरीजों की मदद करता है जिन्हें सांस लेने में गंभीर कठिनाई होती है। जब किसी व्यक्ति के फेफड़े प्राकृतिक रूप से पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं ले पाते या शरीर से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर नहीं निकाल पाते, तब वेंटिलेटर का उपयोग किया जाता है। यह मशीन एक ट्यूब के माध्यम से फेफड़ों तक शुद्ध हवा पहुंचाती है। इसका उपयोग अक्सर सर्जरी के दौरान गंभीर संक्रमण जैसे निमोनिया या फेफड़ों की गंभीर बीमारी की स्थिति में किया जाता है। वेंटिलेटर मरीज को जीवन रक्षक सहायता प्रदान करता है ताकि उसके शरीर के अंगों को ऑक्सीजन मिलती रहे और फेफड़ों को ठीक होने का समय मिल सके। यह मुख्य रूप से आईसीयू में विशेषज्ञों की देखरेख में चलाया